सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है जिसमें एक बच्चा 50 पशु पक्षियों की आवाज निकालते हुए नजर आ रहा है। सबसे पहले किसे मोर की और हाथी ना छोटा वाला बच्चा नहीं, वो जो बच्चा पैदा होता है ना छोटा सा। एक बार और जाओ बेटा जाओ। कबूतर